नमस्कार दोस्तों, मैं ओमकार मेडिकॉम से डॉक्टर शमिक मजूमदार हूं। हम दुनिया भर के 100 से ज्यादा मेडिकल यूनिवर्सिटी में MBBS के छात्रों के लिए एडमिशन करते हैं। आप ओमकार मेडिकॉम से संपर्क कर सकते हैं, जो चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और अन्य देशों में शीर्ष विश्वविद्यालयों के लिए एकमात्र प्रतिनिधि हैं। Hi, it's Vimaldeep Kaur. I'm from India, Haryana, and I now I'm doing my MBBS. Yeah, actually, first of all, we were very excited and thrilled to be here and study, you know, internationally. इस वीडियो में हम यह पता लगाएंगे कि क्यों हजारों इच्छुक छात्र विदेश से विश्व स्तरीय डॉक्टर बनने का सपना देखते हैं और क्यों उनमें से अधिकांश चीन में अपनी MBBS यात्रा शुरू करना चुनते हैं। ओमकार मेडिकॉम का प्रतिनिधित्व करने वाले डॉक्टर शमिक मजूमदार ने इस अविश्वसनीय यात्रा पर प्रकाश डालने के लिए चीन के एक मेडिकल विश्वविद्यालय के अंदर एक छात्र का साक्षात्कार लिया। हाय, मैं बिमलदीप कौर हूँ। मैं भारत हरियाणा से हूँ और मैं अब इस विश्वविद्यालय से MBBS कर रही हूँ। ओमकार मेडिकॉम और इस विश्वविद्यालय के साथ मेरा अनुभव बहुत बढ़िया रहा। बहुत बड़ा परिसर, सब कुछ बहुत बढ़िया है और बुनियादी ढांचा और सब कुछ बहुत बढ़िया है। यह एक बहुत अनुशासित देश है, मुझे यहाँ रहना बहुत पसंद है। एडमिशन प्रक्रिया के दौरान और यहाँ आने तक क्या आपको कोई परेशानी महसूस हुई? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। आप हमेशा हर कदम पर मेरे साथ थे और ऐसा लग रहा था जैसे मेरे माता पिता यहीं हैं। मुझे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हो रही है, इसलिए सब ठीक है, सब कुछ ठीक है। और यात्रा कैसी रही? बहुत बढ़िया, टायरिंग वाला लेकिन बहुत अच्छा था। ये बहुत अच्छा और इंटरैक्टिव था और शिक्षिका भी बहुत अच्छी थी। आज हमारी भाषा की कक्षा थी और मैं समझ पाया कि वो क्या पढ़ा रही थी, तो हाँ, यह अच्छा था। नहीं, बिल्कुल नहीं, ये बहुत ही व्यवस्थित था और आपने सब कुछ बहुत सरल बना दिया। ओमकार मेडिकॉम 2011 से छात्रों को उनके सपनों को साकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। हमने 3000 से ज्यादा छात्रों को सफलतापूर्वक दाखिला दिलाया है और हमारे लगभग 90% MBBS स्नातक अब भारत भर में सरकारी और निजी चिकित्सा संस्थानों में निपुण डॉक्टर के रूप में काम कर रहे हैं। कुछ तो USMLE और UKPLAB परीक्षाएं सफलतापूर्वक पास करने के बाद यूनाइटेड स्टेट्स और यूनाइटेड किंगडम में भी बस गए हैं। This is Devanshu Gautam, coming to Guangzhou Medical University. So, what is your experience coming up over here and regarding the admission process in India and coming up over here to the, you came up over here regarding the registration and everything? Yeah, actually, first of all, we were very excited and thrilled to be here and study, you know, internationally. But comparatively to India, like the registration was very easy. Like I made it easy. Yeah, you made it easy, very easy. So like because we came. Normally, the registration is a long process. Yeah, you exactly. You fill up 3 forms. Yeah.
So we have everything here, like supermarket and canteen, and everything is connected very well, like the dormitories and our college campus as well. So yeah. And regarding the admission process in India, like how Mr. Bhaumik or the other parts of Omkar Medicom helped you? Yeah, first of all, I googled Omkar Medicom, and then we went to the site, and he fixed a meeting. Bhaumik sir fixed a meeting and with you. So when we firstly we came to you, and then he told us about the different colleges, and you selected the best one for us. And yeah, then we just had to submit you some documents and all, which you obviously mentioned. And yeah, then it was clear. And likewise, Devanshu, like seeing me in Delhi and over here when I'm here with you. Yes, yes. Regarding the registration, what do you feel like? Is it a smooth way or a comfortable way? Like the registration, it was a long process. Today, yes, yes, very less students, because the rest of the students will be coming tomorrow. So we prepared that you come before and get the registration done. So yeah, regarding actually, that, what you made it very convenient. Like you took us from India and then dropped us here, and you're explaining everything that what is where. And yeah, we are actually a bit nervous, but you are helping us in every way. So that's a really good thing. Okay, I wish you good luck. Thank you so much, sir. Thank you. I am Sarvesh Kumar. I am from India. Here I am for studying MBBS. Ni hao, Bojao Anushka Singh. I am from India. Ni hao, I am Siddharth Jha. I have come here from New Delhi, India, to study MBBS in English. Canteen is very big, large, and very clean. Everything is okay. Dream big. Study smart. Only with omkarmedicom.com. Your admission partner in MBBS abroad. Omkar Medicom न केवल चीन में बल्कि उससे भी आगे MBBS में प्रवेश देता है. हम रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश और फिलीपींस में भी छात्रों को प्रवेश दिलाने में सहायता करते हैं. हालांकि हमने 2017 तक यूक्रेन में प्रवेश की सुविधा प्रदान की थी, लेकिन आज हमारा ध्यान कई अन्य देशों में अवसर प्रदान करने पर है. Hi, myself Bhaumik from Omkar Medicom. Right now we are inside Pavlov State Medical University of St. Petersburg, Russia. Hello, myself Bhaumik from Omkar Medicom. Right now I am standing in front of one of the hospitals of Asian Medical Institute, Kyrgyzstan. हमारी वैश्विक उपस्थिति ने दुनिया भर में सफल डॉक्टरों का एक नेटवर्क बनाया है. लेकिन ओमकार मेडिकॉम को क्या अलग बनाता है और छात्र हमारे साथ जुड़ने के लिए क्यों उत्सुक हैं? ओमकार मेडिकॉम छात्र की यात्रा के हर पहलू का ख्याल रखता है. आवेदन प्रक्रिया और वीजा व्यवस्था से लेकर चीन, रूस, उज़्बेकिस्तान और अन्य देशों में उनके चुने हुए विश्वविद्यालय में उनके साथ जाने तक, हम उन्हें छात्रावास में रहने की जगह पाने, बैंक खाते खोलने, चीन में छात्रवृत्ति पाने में सहायता करने और बिस्तर और एडेप्टर जैसी प्रारंभिक जरूरतें प्रदान करने जैसी जरूरी जरूरतों में भी मदद करते हैं. हम अपने छात्रों की MBBS कोर्स के दौरान देखभाल करने के लिए साल में कई बार हर विश्वविद्यालय का दौरा करते हैं. You can put it surname first, given name later. Like Kashyap Kisla, ये भी लिख सकते हो. You can write Kisla Kashyap. अभी जो नाम लिख रहे हो उसी नाम पे ही तुम्हारा फाइनल डिग्री होगा. You should be very clear about it. ओमकार मेडिकॉम में हम समझते हैं कि किसी विदेशी देश में MBBS कोर्स की पढ़ाई शुरू करना एक महत्वपूर्ण निर्णय है. इसलिए हमने अपनी सेवाओं को सावधानी पूर्वक डिजाइन किया है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि छात्र की यात्रा का हर पहलू न केवल सुव्यवस्थित हो बल्कि चिंता मुक्त भी हो.
शुरुआत से ही हमारी समर्पित तीन छात्रों को अपने संरक्षण में लेती है, उन्हें अक्सर जटिल आवेदन प्रक्रिया के माध्यम से मार्गदर्शन करती है। हम प्रत्येक छात्र को व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट चरण दर चरण सहायता प्रदान करते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि सभी आवश्यक दस्तावेज क्रम में हैं, और यह सुनिश्चित करते हैं कि आपका आवेदन आसानी से हो। Quality education, endless opportunities. Your MBBS future begins here with Omkar Medicom. कई एजेंसियों के लिए वीजा हासिल करना एक कठिन काम हो सकता है, लेकिन ओमकार मेडिकॉम के साथ यह आसान हो जाता है। हम वीजा व्यवस्था की सभी पेचीदगियों को आसानी से संभालते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि हमारे छात्र अपनी पसंद के देश की यात्रा के लिए अच्छी तरह से तैयार हैं। एक बार जब आप विदेश यात्रा शुरू कर देते हैं तो हम आपके लिए कई अन्य सर्विसेज प्रदान करते हैं। जैसा कि इस वीडियो में देखा जा सकता है, हम छात्रों को इमिग्रेशन क्लियरेंस में सहायता करते हैं और भारत से आने वाले सभी छात्रों को व्यक्तिगत रूप से उनके चुने हुए विश्वविद्यालयों तक पहुंचाते हैं। फिर हम आपके लिए एयरपोर्ट से उस विशेष विश्वविद्यालय तक जाने की व्यवस्था करते हैं। यह न केवल एक शानदार स्वागत प्रदान करता है, बल्कि आपकी यात्रा और आगमन प्रक्रिया के दौरान एक आरामदायक उपस्थिति भी प्रदान करता है। Finally, I got my room. So tired. Now I sleep. Now I'm done. This is my room. Very, very, very happy. किसी विदेशी देश में उपयुक्त छात्रावास प्राप्त करना काफी चुनौतीपूर्ण हो सकता है। हालांकि जब आप ओमकार मेडिकॉम को अपना भागीदार चुनते हैं तो यह प्रक्रिया उल्लेखनीय रूप से सरल हो जाती है। हम अपने छात्रों के लिए आरामदायक और उचित आवास विकल्प सुरक्षित करने की अपनी क्षमता पर गर्व करते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे पहले दिन से ही आसानी से बस जाएं। ओमकार मेडिकॉम में हम अपने छात्रों की भलाई को प्राथमिकता देते हैं और यह उन्हें उपलब्ध सर्वोत्तम कमरे प्रदान करने की हमारी प्रतिबद्धता में स्पष्ट है। 2011 से स्थापित होने के बाद हमारे पास चीनी और रूसी भाषा की गहरी समझ है और हमने विश्वविद्यालय के अधिकारियों के साथ लंबे समय तक संबंध बनाए हैं। यह अमूल्य अनुभव हमें अपने छात्रों के लिए लगातार शीर्ष स्तरीय छात्रावास के कमरे सुरक्षित करने, उनके आराम और संतुष्टि की गारंटी देता है। Happiness in China. Relax. Hi, I'm Tiasha Mukherjee. I am from Kolkata. I am studying in Suzhou University.
And this campus was very good, huge, big campus, very beautiful. It's very beautiful. And all campus is big, right? Campus is very big and very nice, very pleasant. Okay. You're liking the campus? Yes, I like it very much. And your dormitory? Dormitory was good, but the bathroom is little bit dirty, but it is adjustable. The rooms are good. Rooms are good. Very good. You've got a bathtub in your bathroom. It's very, you know, generally in any hostels you cannot get a bathtub in a girl's dormitory. So it's something good. It's very and, good. And about the food, canteen. Canteen is very big, large and very clean. Everything is okay. It takes some time to adjust. Okay. And like coming up over here, the weather and how are you feeling? Like leaving your family in India? Everything was fine. No problem. And the weather is little bit of cool and tickets. It is adjustable. Adjustable. It's time. And how your experience coming with me? Nice. Very nice. Okay, did you face any more? Remember forever. Okay, thank you. Okay. आगे हम आपको यूनिवर्सिटी की फूड कैंटीन के दौरे पर ले जाने के लिए उत्साहित हैं। हम आपको उपलब्ध सभी स्वादिष्ट भोजन विकल्पों के बारे में बताएंगे और आपको मेनू में मौजूद स्वादिष्ट व्यंजनों की विस्तृत जानकारी देंगे। शुरुआती दिनों में डॉक्टर शमिक मजूमदार हमारे छात्रों को भोजन के बारे में विस्तार से बताएंगे। इस तरह से आप अपने भोजन को अपनी पसंद के अनुसार ऑर्डर कर सकते हैं, जैसे कि वेज, नॉन वेज या हलाल भोजन, जो आपके अनूठे स्वाद और पसंद के अनुसार हो। How do you feel? I feel happy, relaxed, comfortable. This is good place for studying. Calm place, quiet place. How was your journey? Quite hectic because there is 3 flights. So it's quite hectic and 24 hours journey. This is 24 hours journey and so harassing. Oh yeah. Okay. After that, when I reaching this place, when I getting this room, I'm happy. And I think this journey compensate this. Oh yeah. How do you say this in Hindi? Huh? How do you say? Okay. Journey ठीक था, उतना मतलब थोड़ा सा harassing था. जब मैं इस room के पास आया, room देखा. देखा सब कुछ अच्छा है, बहुत अच्छा बना हुआ है, कंफर्टेबल है और इसे देख करके मैं मान गया कि ठीक है, चलो बढ़िया है, बहुत अच्छा है। दिस इज डॉक्टर शामिक फ्रॉम उमका मेडिकॉम। हमारे साथ है प्रशांत है जो झारखंड से है और टिकेश्वर है। आप लोग जैसे यहाँ ट्रैवल किए, यूनिवर्सिटी आए, तो पूरा एडमिशन प्रोसेस यहाँ आके आपको कैसा महसूस हो रहा है? हाँ, प्रोसेस तो आपका बहुत ही स्मूथ था। जैसे ही हमने तो किया था सबसे पहले डॉक्टर सुशील पिल्ले से, तो उन्हीं से डायरेक्टली सबका फ्लो पता चला कि कैसे कैसे हुआ आता है। और बाकी हम और बाकी आपको तो नेट का भी था ही, omcarmedicom.com, तो उससे भी आपका फोन नंबर मिला, तो आपको भी किया गया, ट्राई किया गया और फिर आपकी तभी से डायरेक्टली वहीं से 4-5 महीने लगे ऐसे क्या आंसर होते गया बोले बोले जाते हैं कि यहाँ आते तो जो बच्चे आ रहे हैं केयर लिया जाए। भौमी जी इंडिया में उस हिसाब से आप लोग को मेल भेजते रहते हैं, जितना इन्फॉर्मेशन जरूरत है सारे उन्हीं से आती है। मैं छत्तीसगढ़ से हूँ, जनरली छत्तीसगढ़ में लोग बाहर जाने से, भारत के बाहर या छत्तीसगढ़ से बाहर जाने से थोड़ा डरते हैं कि फंस जाएंगे बाहर जाके तो क्या होगा, कोई करने वाला नहीं है, थोड़ा डरते हैं वो लोग। तो मैं बोलूँगा कि डरने की बात नहीं है,
थोड़ा मतलब हिम्मत करो यार, मतलब हिम्मत दिखाओगे तो सब चीज हो जाता है। और थोड़ा डर के नहीं रहना कहीं पे, कोई गलत काम नहीं किया तो कभी नहीं डरने का। जब तक अच्छे से रहोगे, सही काम करोगे, कभी नहीं डरना, हमेशा ब्रेव रहो हर जगह। और फिर यहाँ ओमकार मेडिकल के डॉक्टर शमिक मजुमदार सर के बारे में बताना चाहूँगा। सर एक्चुअली चाइना में जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं उसका सब पूरा करते हैं सर, और हमको इंडिया से पूरा यहाँ तक लेके आए। और यहाँ पे चाइना में आने के बाद सब चीज़ हमको करवा के दिया, मतलब यहाँ पे सबसे पहले रात को 4 बजे तक हम यहाँ पे पहुँचे, तो 4 बजे एयरपोर्ट से यूनिवर्सिटी लेके आया, और फिर यूनिवर्सिटी में एंट्री दिलवाई, हॉस्टल्स में एंट्री दिलवाया। और 4 बजे पेरेंट्स मेरे कुछ मेरे पेरेंट्स भी मेरे साथ हैं, मेरे पापा मेरे साथ आए बने, तो उस 4 बजे उनको होटल मिलने का बहुत प्रॉब्लम था, तो उन्होंने यहाँ रुकवाया। और बाकी सारी चीज़ें हैं। और एक चीज़ और, यहाँ सिक्योरिटी बहुत ही अच्छी है। और पढ़ाई तो सर ने बोला कि जैसे पढ़ाई काफ़ी स्ट्रिक्ट है, पढ़ाई काफ़ी स्ट्रिक्ट है और सिक्योरिटी भी बहुत स्ट्रिक्ट है। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम होगा, सीनियर्स भी बहुत अच्छे हैं। जनरली रैगिंग का एक जो प्रॉब्लम आता है वो चीज़ यहाँ पे नहीं है, सीनियर्स बहुत ही फ्रैंक हैं, बहुत अच्छे तरीके से हैं। नीचे मैच पे गए तो प्रॉब्लम ये हो रहा था कि हम चाइनीज़ में बोल नहीं पाते थे, तो कई सीनियर्स होते थे उनको बोलने से वो हेल्प कर देते। कभी कभी हमारे पास क्या पैसे भी नहीं होते थे, सीनियर्स वो पे करके अपने पैसे से हमें खिला देते थे। सो मैं वेजिटेरियन हूँ, मेरे को नॉनवेज खाने में बहुत प्रॉब्लम होता है, नॉनवेज के पता ही चल पाता कौन वॉइस है कौन नॉनवेज है। तो सीनियर से पूछते हैं, सीनियर पूरा अच्छे तरीके से मदद कर देते हैं। यहाँ पे वेज के लिए थोड़ा अजीब लग रहा था कि यार पता ही चल पा रहा था कि वेज ही है कि नॉन वेज। आइटम तो मिलता है, चना मिलता है, राजमा, वेज आइटम है, लेकिन उसको पहचानना जरूरी है कि ये वेज है ये नॉन वेज है, वो पहचानने में थोड़ा टाइम लगता है। मोहम्मद मोहम्मद को बोलो, मोहम्मद उर्दू बोल लेता है। अच्छा, और सिस्टमेटिक चीज़ें बहुत अच्छी है यहाँ पे, सारी चीज़ें तरीके से होता है। जैसे ही आए सर ने सिम लगा दिया, फिर बैंक अकाउंट ओपन हो गया, फिर उसके बाद हमारे जैकेट दिलवा दिए, फिर उसके बाद शूज़ दिलवा दिए। यहाँ के सीनियर्स भी बहुत अच्छे हैं, बकायदा उन्होंने आके वेजिटेरियन ने बोला हमें अपने रूम में ले जाके वेजिटेरियन फूड ऑफर किया, और सब चीज बहुत अच्छा है। हम छोटी छोटी बातों के महत्व पर विश्वास करते हैं, इसलिए हम आपको शुरुआती जरूरतें जैसे कि छात्रों को आपके विश्वविद्यालय के देश का नया सिम कार्ड लेने के लिए मोबाइल फोन कंपनी के पास ले जाना आदि प्रदान करते हैं। लेकिन टाइम नहीं है, वैकेशंस वगैरह मिलता है। हम ओमकार मेडिकॉम के सभी छात्रों के लिए नए बिस्तर और एडाप्टर खरीदने के लिए बाजार भी जाते हैं। हमारी ओर से ये सेवाएं आपको विदेश में अपने दैनिक जीवन के लिए तुरंत सुसज्जित रखती हैं। किसी नए देश में वित्तीय प्रबंधन करना बहुत जरूरी है। हम आपको विदेशी बैंक खाता खोलने की जटिलताओं से निपटने में मदद करते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि आपके वित्तीय मामलों का अच्छी तरह से ध्यान रखा जाए। साथ ही विशेष रूप से चीन के लिए चीनी सरकार द्वारा दी जाने वाली छात्रवृत्ति प्राप्त करने के लिए बैंक खाते अनिवार्य हैं। हम अपने छात्रों की भलाई के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। विदेश में उनके आगमन पर हम उन्हें आवश्यक विभागों में ले जाते हैं ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वे अनिवार्य स्वास्थ्य जांच पूरी कर लें और स्वास्थ्य बीमा प्राप्त कर लें। यह एक महत्वपूर्ण कदम है जो हमें अन्य एजेंसियों से अलग करता है। आप एक बात देखिए, 99% अन्य एजेंसियों में अपने छात्रों को ये आवश्यक सेवाएं प्रदान करने की क्षमता और ज्ञान की कमी है। यह सिर्फ एक प्रतिबद्धता नहीं है जिसे वे पूरा करने में विफल रहते हैं, वे वास्तव में ऐसा नहीं कर सकते, खासकर चीन में। अधिकांश अन्य एजेंसियां चीनी भाषा का एक भी वाक्य नहीं समझती हैं। भाषा की समझ के बिना इन सेवाओं का उपयोग करना लगभग असंभव हो जाता है।
परिणाम स्वरूप अन्य एजेंसियों के छात्र अक्सर अपनी MBBS यात्रा के दौरान जुर्माने और जटिलताओं से जूझते हैं। कुछ दुर्भाग्यपूर्ण मामलों में महत्वपूर्ण नियमों का पालन न करने के कारण छात्रों की अंतिम डिग्री रोक दी गई है। ओमकार मेडिकॉम के साथ आप निश्चिंत हो सकते हैं कि किसी भी विदेशी देश में आपकी स्वास्थ्य और शैक्षणिक यात्रा सुरक्षित हाथों में होगी। हम सुनिश्चित करते हैं कि हर विवरण का ध्यान रखा जाए ताकि आप अनावश्यक बाधाओं या जटिलताओं के बिना अपनी शिक्षा पर ध्यान केंद्रित कर सकें। आपकी सफलता और खुशहाली हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। संक्षेप में, हम हर कदम पर आपके साथ हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि नए शैक्षणिक वातावरण में आपका संक्रमण सहज हो। आपके शुरुआती आवेदन से लेकर विश्वविद्यालय में आपके अंतिम दिन तक हम आपकी यात्रा को यथासंभव सुगम बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। हमारे छात्रों के प्रति ओमकार मेडिकॉम की प्रतिबद्धता शिक्षाविदों से परे है। हमारा लक्ष्य चीन, रूस और अन्य देशों में आपके पूरे अनुभव को समृद्ध और परेशानी मुक्त बनाना है, ताकि आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर सकें और डॉक्टर बनने के अपने सपनों को पूरा कर सकें। अंत में, ओमकार मेडिकॉम चीन, रूस और कई अन्य देशों में विश्व स्तरीय चिकित्सा शिक्षा के द्वार खोलता है, जो इच्छुक डॉक्टरों को अद्वितीय सहायता और मार्गदर्शन प्रदान करता है। हमारी व्यापक सेवाएं विदेशी शिक्षा प्रणाली में एक सहज संक्रमण सुनिश्चित करती हैं, जिससे छात्र अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं और कुशल चिकित्सा पेशेवर बनने के अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। उत्कृष्टता के प्रति प्रतिबद्धता और छात्र की सफलता के प्रति समर्पण के साथ ओमकार मेडिकॉम चिकित्सा में एक पुरस्कृत कैरियर के मार्ग पर आपका भरोसेमंद साथी है। आज ही हमसे संपर्क करें और एक उज्ज्वल भविष्य की ओर पहला कदम उठाएं।